अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं हूँ ज़ुनैर अशरफ। जनाबी वाला आज कहीं भी मौजूद नहीं है, अपनी एक वाड़ा समझ लें या फार्म जो भी आप लोग कहते हैं, वहीं मौजूद हूँ। और ये एक जी वीडियो उन दोस्तों के लिए अहम है जो बकरी फार्मिंग करना चाहते हैं लेकिन वो पाकिस्तान से बाहर हैं और कर नहीं सकते, या उन दोस्तों के लिए जिनके पास जस्ट एक दो बकरी है या 5-7 भी बकरी हैं लेकिन उनके पास ब्रीडर ख़रीदने की इस्तात नहीं है। 5-7 वाला तो ख़रीद सकता है लेकिन जिनके पास 2-3 है वो ब्रीडर ख़रीद कर उन्हें कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। ठीक है। तो इस वीडियो में हम आपके लिए जी कुछ पैकेज लेके आए हैं, आई होप अच्छा लगेगा। बाकी भाई आपको डिटेल देगा मेरा छोटा भाई है। ठीक है जी, तो चलें जी वीडियो शुरू करते हैं जी। वीडियो के शुरू में एक चीज़ मैं आपको ज़रूरी बताना चाहूँगा, जो दोस्त हमारे साथ मिलकर बकरी फार्मिंग करना चाह रहे हैं, मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दोस्त रब्ता कर रहे हैं आजकल। तो मेरा नंबर जी स्क्रीन पे है। अगर आप हम इन्वेस्टर ढूंढ रहे हैं बेसिकली, और सेल परचेज हमारा मेन पर्पज़ है, क्योंकि जो सिंपल फार्मिंग होती है उसमें हमें लगता है कम से कम 3 साल लग जाते हैं बंदे को अच्छी प्रॉफिट लेने में। ठीक है, ख्वाह वो एक बकरी से हो, ख्वाह वो 5 से हो, ख्वाह वो 10 से, 3 साल 2.5 साल बंदे को वेट करना पड़ता है, अदरवाइज़ इतने अच्छे रिजल्ट्स नहीं आते हैं। ठीक है, तो हम सेल परचेज पे वर्क कर रहे हैं, जस्ट इन्वेस्टमेंट लेते हैं, उस पर वर्क करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई बंदा हमें 10 रुपये दे रहा, हम उस पर मेहनत करके उसकी चीज़ लेते हैं, उस चीज़ को आगे हम 12 में सेल करते हैं। ठीक है, तो जो इन्वेस्टमेंट 10 रुपये होती है वो वापस निकाल दी जाती है, और जो प्रॉफिट होता है यानी कि 2 रुपये दोनों पार्टीज को 50-50% हम डिवाइड करके दे रहे हैं। ठीक है, तो इस सेटअप में अल्हम्दुलिल्लाह हमारा बहुत अच्छा चल रहा है। 2-3 महीने का एक्सपीरियंस हो चुका है, अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो कोई दोस्त अगर करना चाह रहा है तो कर सकते हैं जी। बाकी वीडियो शुरू करते हैं। वालेकुम प्यारे भाई। वालेकुम सलाम। पहले अपना नाम बोलो। मोहम्मद हसन। मोहम्मद हसन। अच्छा हसन भाई, अपनी वीडियो तो मैं दस चुके हैं कि आप इस चीज़ से बनानी है जी। ये दसो कि इस टाइम अपने को बकरे कितने मौजूद ने? इस टाइम बकरे माशाल्लाह है ने अपने को 5 ब्रीडर ने। 5 ब्रीडर ने, जिन्हां चों 2 नागरे ਵੱਡੇ ਆ जी। हाँ जी। एक बकरा ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਗੁਜਰਾਂ ਲਈ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ ਕਿਹੜੀ ਬੱਕਰੀ ਦਾ? ਉਹ ਸ਼ੇਖਰ ਮੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਬੱਕਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕਸੂਰਵਾਲ ਵੱਡੀ ਬੱਕਰੀ ਦਾ। ਵੱਡੀ ਬੱਕਰੀ ਲਾਲ ਬੱਕਰੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਵੀਡੀਓ ਹੀ ਦੇਖਦੇ ਝੋਲਾ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਹਾਂ, ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਕਾਲਾ ਡੱਬਾ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ। ਅੱਛਾ, ਮੈਂ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬੱਕਰਾ ਖਰੀਦਣ ਦੀ ਇਸਤਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਨਵਰ ਕੱਲ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਕੱਲ ਸਕਦੇ, ਕ੍ਰਾਸ ਵਾਸਤੇ ਕੱਲ ਸਕਦੇ। ਸਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਜਿਹੜਾ ਦੋਸਤ ਹੁਣ ਫਰਜ਼ ਕੀਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾਏਗਾ, ਅगर तो ਹੁਣ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹੁਣੇ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਾ ਕੇ ਲੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਕੋਈ 1 ਰੁਪਿਆ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਸਹੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅगर ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਨਫਰਮ ਗੱਭਨ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ, ਛੋਟੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਕਿੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਰੱਖਣੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਨਵਰ ਨੂੰ ਗੱਭਨ ਪੱਕਾ ਕਰਨ ਲਈ? ਜੀ ਉਹ ਰੱਖਣੇ ਆ 1.5 ਮਾਹ ਤੱਕ। 1.5 ਤੋਂ 2 ਮਾਹ ਰੱਖਣੇ ਆ, 2 ਮਾਹ ਤੱਕ ਕਨਫਰਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਬਾਰਾ ਹੀਟ ਤੇ ਨਾ ਆਵੇ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ है। अच्छा, वो जो आप जानवर ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਣੇ ਆ, ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਉਹਦੀ ਚਰਾਈ ਦੇ ਕੁਝ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਆ ਜੀ, ਸਹੀ ਹੈ। ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਦਾ 1 ਰੁਪਿਆ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ, ਸਹੀ ਹੈ। अच्छा, ਫਿਰ ਜੀ ਬਾਂਦੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਜਾਣਾ, ਮਿਹਨਤ ਕਰੀ ਦੀ, ਸਹੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਨੂੰ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹ ਅਗਲੇ ਮਜ਼ੀਦ ਕਿੰਨੇ ਮਹੀਨੇ ਆਪਾਂ ਚਲਾਣਾ ਹੈ ਜੀ? ਆ ਕ੍ਰਾਸਿੰਗ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਤੇ ਚੱਲੇਗਾ ਕੋਈ 6 ਮਾਹ ਤੱਕ, 5 ਮਾਹ ਤੱਕ। ਠੀਕ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਕੋ ਅੱਜ ਕੱਲ ਛੱਡਦਾ ਹੁਣੇ ਉਹਦੀ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਵਾ ਦੇਵਾਂਗੇ ਤੇ ਪੱਕੀ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ, ਮਗਰ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਫਿਰਦੇ ਰਹੇ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਦੋਂ 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਜਾਨਵਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਸਹੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜੀ ਟੋਟਲ 5 ਬੱਕਰੇ ਆਪਣੇ ਕੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੱਡੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਕੋ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕ੍ਰਾਸ ਲਈ, ਉਹ ਕਿਤਨੇ? यानी कि ਜਿਹੜੇ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦੇ ਬਿੱਲੂ ਹੁਣੇ ਲੰਡਾ, ਉਹ ਕਿਤਨੇ ਹੈ? ਉਹ ਜੀ 2 ਬੱਚੇ ਨੇ। 2 ਨਹੀਂ 3 ਹੈ, 3, ਇੱਕ ਚੁੰਡੀ ਵੀ ਹੈ ਨਾਲ ਜੀ, ਸਹੀ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆਪਾਂ ਇਸ ਦਫਾ ਤਿਆਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰਵਾਓ। ਇਹਨੂੰ उठाना ऊपर से, और ध्यान ना इधर मुँह करें इधर। ये जी ब्लैक में है और घर की ब्रीड है तकरीबन, ठीक है। इधर मुँह करें इधर, ये चेक कर सकते। तो इंशाल्लाह ये नेक्स्ट तैयार करेंगे। अभी इतनी हाई फाई क्लास तो नहीं है लेकिन इसकी एज जस्ट 1.5 माह से 2 माह के दौरान है माशाल्लाह। लंबाई बेल शल इसकी अच्छी है, और ये सेल सुल वाला नहीं है, जैसे आपको वैसे ही दिखा दिए, ठीक है। अच्छा, नंबर मैं अपना खुद ही, सही है, वैसे ही इन्हें कितना दूध पिला रहे हो? ये पीना ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 3.5 ਲੀਟਰ ਦੁੱਧ ਪੀਣਾ ਦੀ ਮਾਂ ਦੇਣੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦੁੱਧ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਹੀ ਸਿਰਫ 3.5 ਲੀਟਰ ਦਿੰਦੀ? ਹਾਂਜੀ, ਦਿੰਦੀ ਦੁੱਧ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਸਹੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਿੰਟ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਜੀ ਲਾਲ ਨਾਗਰੀ ਹੈ। ਨਾਗਰੀ। ਇਹ ਬੱਕਰਾ ਕਾਲਾ ਆਪਾਂ ਕਿਉਂ ਆਇਆ ਜੀ? ਉਹ ਫਿਰ ਬੱਕਰਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਂਕ ਨਾਲ ਕਾਲਾ ਸੀ, ਅੱਛਾ ਦੋਸਤ ਸੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਾ ਲਈ, ਸਹੀ। ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਬੱਕਰੀ ਦਾ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੱਚਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਅੱਛਾ, ਦੇਖੋ तो ਲੰਬਾਈ ਦੇਖੋ, ਹਾਂ ਵੇਲ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ ठीक है माशाल्लाह, सही है। ਇਹਦੀ ਉਮਰ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਏਗੀ? ਹਾਂਜੀ, ਨਹੀਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਥੱਲੇ ਹੋਏਗੀ, 20 ਦਿਨ ਹੋਣੇ, 20 ਤੋਂ ਵੀ ਥੱਲੇ ਹੋਣੇ, 1 ਮਹੀਨਾ 20 ਦਿਨ ਹੋਏਗੀ। ਇੱਥੇ ਹੋਣੀ ਬਿਲकुल ਇਦਾਂ ਹੀ ਹੈ, सही हो गया।
चलो आप जी वीडियो का टॉपिक हैगा सी वो बना लीए। बाकी ये दसो आजकल पीछे जो माल नूं तो जी वीडियो डिसकंटिन्यू हो गई थी, तो अभी ये चीज़ देख लेते हैं। अच्छा ए दसो आप बकरी अपनी खरीद है या किसी दोस्त नूं खरीद के देती है? जी किसी दोस्त ने खरीद के दी। कित्थों आ गए ने वो? जी वो सरगुद वाली साइड तो पता है। हाँ जी। तो इंदे ए बकरी है जी, ये चीज़ है जी, इसका 50 भाई ने उसने डिमांड किया था, हमने ख़रीदी है। आज वो दोस्त आ रहे हैं, उनको कार्गो करनी है, माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये इसके नीचे बच्चे हैं, दूध पी रहे हैं। और बच्चा बड़े चकी ए नहीं आ, हाँ इंदा बच्चा इन दूध पी लेंदे होगी खाली इनू आही बच्चा वा मामा एक वो बच्चा वो भी लिया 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 लिया। ये जी पट है, और जब हम लेके आए थे ना तब ये थोड़ी सी अनहेल्थी थी, अभी तो माशाल्लाह एक्टिव है। ये चेक करें। ठीक है, तो ये आज हमारी कार्गो नहीं है बल्कि वो सर खुद आ रहे हैं, उनके लिए हमने परचेजिंग की थी। ये 2 बच्चों वाली बकरी है। दांत खोलने मरे पना मामा किन्ने 4 छिग्गी 4 नहीं छिग्गी 6 दांत में है माशाल्लाह। बाकी हमें सस्ती इसलिए मिली थी क्योंकि ये उस वक्त थोड़ी सी ना इतनी हेल्थी नहीं थी। 3-4 दिन हुए लेकिन हमने रिस्क लिया तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी बिल्कुल एक्टिव जा रही है। चारा शरा इसने फुल खाया इन तो परा मार साले नूं मोटा इनू पकड़ना जरा सही है, बस इन लाइया पर दफ़ा करा में तंग करी जाता। अच्छा जी, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या स्टार्ट में अपना नंबर डाल दूंगा। जो दोस्त भी ऐसे होंगे जिनके पास ब्रीडर नहीं है या वो चराई पे अपने जानवर छोड़ना चाह रहे हैं, बकरा कुर्बानी वाला कोई नहीं ले रहे, उसके अलावा सिर्फ बकरियों पे वर्क कर रहे हैं, क्योंकि हमारा अपना एक रेवड़ है तो वहाँ जानवर आके तंग होते हैं। ठीक है, अभी अच्छा ए प्यारे भी दसो इस दफ़ा अपने बच्चे बकरियों के नाल किन्ने हुण आपां कड्ढे ने? या दफा कड्ढे ने 15 ਵੱਡੇ बच्चे किडे किडे करके कड्ढे सी जी 3.5 माह 3.5 माह दे आप हजे भी उन्होंने दुध पिला रहे हैं? पिला रहे हैं माशाल्लाह। तो आप जिन्ने भी बच्चे आए की कोई सेल किया या नहीं? जी सेल कोई नहीं किया, सारे ही अपने कोल मौजूद हैं। सही है, और जो वीडियो च दिखाया सी वो भी बिल्कुल नहीं कीते। सही हो गया सर। ए बच्चा जरा छोटा है कितने दिन का है? 2 दिन का माशाल्लाह। इनू ऊपर उठाया थे, इन चके हाँ चके सही है माशाल्लाह। तो ये जी हमें रिजल्ट्स मिले हैं कानों की तरफ हम कभी भी नहीं। अच्छा ये दसो आप कान क्यों नहीं पसंद करते? आपको किहड़ी चीज़ ज़्यादा पसंद है? सानू तो ज़्यादा चीज़ पसंद है बकरी थल्लों होवे, चड्डा होवे बकरी का थल्लों जरा मैं खुले रबड़ वांगू थाना हो। सही है। हाँ जी, बाकी अपन को कदा काठा ना एडी कोई नहीं जिस तरह थानू अबू जान दसदे नहीं हुंदे। हाँ जी, बकरी थल्लों चंगी होवे, उत्तों वाली कोई चक्कर नहीं, थल रखो। सही हो गया मस्त। इन्हें दूसरा भरा भी पकड़ के लेके आया जी, ओ फिरदा इन्हू पकड़ो, यह भी उहदे नाल दा ही है सेम। इहदी कद घट होंदे नाल ज़्यादा है माशाल्लाह। सही हो गया जी, छोड़ दे माशाल्लाह। चल ठीक है, तो चलें जी वीडियो अब मार बाल्टी चक दे पानी पी गई। तो चलें जी वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं इंशाल्लाह कल वाली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ये एक छोटा सा मेरा प्लान है, आई होप आपको अच्छा लगेगा। और जो दोस्त जिनके पास इन्वेस्टमेंट कम है, हम जगह भी थोड़ी सी एक्सपेंड कर रहे हैं। वो ऐसा है कि ये जगह जैसे आप देख सकते हैं ना, ये सारी इसको सारा ही जानवरों के लिए मुकर्रर कर रहे हैं, घर के लिए अलग साइड पे लेके जा रहे हैं। ठीक है, घर का टूर में इंशाल्लाह कभी करवाएंगे व्लॉग वाली वीडियो में। अभी ये जैसा भी सिस्टम अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। ठीक है जी, बाकी वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं इंशाल्लाह कल वाली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ जी।